कीबोर्ड जो है रिपेयर कैसे करते हैं, तो इसको आज हम आप लोगों को दिखाते हैं। अगर कीबोर्ड आपका काम नहीं कर रहा है तो देखिए, सबसे पहले कीबोर्ड को जो है लेंगे और खोलने के बाद ऊपर से नहीं खोलेंगे, क्योंकि जो बटन होते हैं अलग अलग होते हैं, वो निकल सकते हैं। तो सबसे पहले कीबोर्ड को जो है हम उल्टा करते हैं और उल्टा करने के बाद जो इसके स्क्रू हैं, इसको एक एक करके ओपन करते हैं। और आपके पास वो छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, तो सबको ओपन करते हैं। और आप लोग ध्यान दीजिए, कोई दिक्कत हो तो आप लोग बताइएगा। सबसे पहले इसको खोलेंगे, ठीक है। एक एक करके इसको ओपन कर रहे हैं, देख लीजिए आप लोग। ओपन कर लिए हैं, लगभग आधा ओपन हो गया है। ओपन करने के बाद ठीक है, तो चलिए देखते हैं। ओपन हो गया। अब इसको हम आराम से खोलेंगे। देखिए, धीरे से हटाइएगा, नहीं तो जो कीबोर्ड होता है ना, वो देखिए खुल गया। अब आप देखिए, ये थोड़ा सा गंदा होता है, इसको साइड रख देते हैं। इसमें कीबोर्ड में कुछ होता नहीं खास। एक ये प्लेट होती है, पन्नी जैसा होता है, इसको देखिए उखाड़िए। ये देखिए बटन आपके जो है लगे हुए हैं। बटन जो है आपका ये लगा हुआ है, इसको हटाते हैं। ध्यान से देखिए, यहाँ ऊपर जो है बारीकी में है एक रबड़ लगा हुआ है। रबड़ को आराम से उखाड़ेंगे और इसको हम साइड रखते हैं। देख लीजिए, 3 लेयर होते हैं। 3 लेयर होने के बाद इसको देखिए, एक टॉप, एक बॉटम और एक सेंटर वाला होता है। देखिए, ये है। अब इसको हम लोग थोड़ा सा क्लीन करेंगे। एक साफ कपड़ा ले लेंगे और उसको हम लोग क्लीन करेंगे। क्लीन करेंगे, क्लीन करने के बाद कुछ लगाएंगे नहीं, इसमें कुछ होता ही नहीं है। बस वही प्लेट्स, ये जो कनेक्शन जो पतले पतले दिख रहे हैं, ये वायरिंग की गई है, कनेक्शन किया गया है। और ये है कीबोर्ड। ये प्रेस, ये टच होने पर वो कार्य करता है। और बीच में जो है वो इसलिए लगाया जाता है ताकि शॉर्ट कहीं ना करे, ठीक है। तो एक साफ सुथरा कपड़ा लीजिए और इसको जो है क्लीन कर लीजिए। और यहाँ इसका मदरबोर्ड है, देखो आराम से इसको निकालते हैं। ये बस इतना ही होता है, इसमें कुछ नहीं होता। इसको भी थोड़ा सा क्लीन करेंगे। ये जो पिन बने हुए हैं, और ये यहाँ पर देखिए सामने पिन बना हुआ है, ये दोनों पिन ये आपस में टच करते हैं, अटैच रहते हैं। वो जब टच रहता है तो इसीलिए कार्य करता है। साफ कर ले रहे हैं। साफ हो गया, ठीक है। ये देखिए, उखड़ेगा नहीं, वहां पिन लगा हुआ है, गोल लगा हुआ है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि जल्दी आपको ऐसा वीडियो एकदम बारीकी से और बिना कट पिट के दिखाया नहीं जाता। पूरा एक A to Z दिखा रहे हैं। अब इसको साफ कर लिए हैं। अब आसानी से इसको सेट करेंगे, उस पर लगाएंगे। जो बटन जैसा था वैसे ही सेट करना है। ये देखिए, मदरबोर्ड सेट करके या रबड़ उसको हम लोग लगा दे रहे हैं। बढ़िया से लगा दीजिएगा। अब ये जो है कीबोर्ड का जो पीछे वाला भाग होता है, उसको हम लोग लगाते हैं। और लगाने के बाद अब इसके जितने भी स्क्रू हैं, हम आराम आराम से पूरा सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद आपको हम चल के चेक करके दिखाएंगे कि देखिए कैसा चल रहा है। और आपको स्क्रू देख लीजिए कैसे लगाया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि यहाँ एक है कंप्यूटर, आप देख सकते हैं बहुत सारे कंप्यूटर भी हैं, बहुत सारे कीबोर्ड भी हैं। तो कोई दिक्कत होती है तो हम लोग अब सारे जो है हमने इसमें अटैच कर चुके हैं। अब ले चल के आपको हम दिखाएंगे कंप्यूटर पर जोड़कर कि कैसे कार्य करता है कि नहीं कार्य करता है। हो गया पूरा टाइट करके। अब ले चलते हैं, आपको हम दिखाते हैं चेक करना। कंप्यूटर चालू कर लिए हैं। अब सीपीयू को थोड़ा साइड कर ले रहे हैं। पीछे का जो भाग है उसमें आपको हम दिखा रहे हैं कीबोर्ड लगाकर। सबसे पहले जो इसमें कीबोर्ड लगा है, इसका कंप्यूटर वाला उखाड़ते हैं। तो देख लीजिए, इसको हम लोग निकाल ले रहे हैं। निकाल के ये देखिए, ये इसका है, इसको साइड में रख दे रहे हैं। और अपना जो हम लोग रिपेयर किए हैं, इसका जो है चरे लगा रहे हैं। देखिए, ये है हम लोगों ने, ये देखिए लाइट आ गई। अब जब लाइट आ गई, देखिए लाइट चल रही है ध्यान से। अब इसको हम लोग
कुछ पासवर्ड डालते हैं। देखिए, ये देखिए, ओपन करने के बाद ये वेलकम करके ओपन कर रहा है। पासवर्ड इंटर करने के बाद ओपन हो गया। ठीक है, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और भी आपको मैं टाइप करके दिखा दे रहा हूँ MS वर्ड के अंदर। चलिए दिखा रहा हूँ। ये है MS वर्ड ओपन हो रहा है। ब्लैंक पेज ले लिए, देखिए यहाँ क्लिक कर दिए।